आज मैं तुम्हें 10 मोस्ट ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट्स बताने वाला हूं जो बड़े यूट्यूबर्स अपनी वीडियोस में यूज करते हैं। अगर तुम अपनी वीडियोस को नेक्स्ट लेवल पर ले जाना चाहते हो तो ये साउंड्स तुम्हारे बहुत काम आएंगे। इस वीडियो को अभी सेव कर लो, वरना बाद में नहीं मिलेगी। और अगर तुम्हें इन सब साउंड इफेक्ट्स के डाउनलोड लिंक्स चाहिए तो कमेंट में लिंक लिख दो।